पण आलेलो आहे पुसद मध्ये नगर परिषद इथं आपण बघू शकता माझ्या मागे कि लोकांचा किती उस्फुसताचा प्रतिसाद आहे लोक सकाळपासून मतदान करण्यासाठी उत्सुक झालेले आहेत सगळ्यांनी इथं मतदान करण्यासाठी गर्दी केलेली आहे आणि विशेष बाब म्हणजे हा पुसद शहरातील वसंत नगर एक मुस्लिम बहुल इलाका म्हणून म्हणल्या जाते आणि मुस्लिमांची संख्या सुद्धा यावेळेस मतदान करण्यासाठी खूप मोठी आहे इथं आपल्या सोबत काही आहे मुस्लिम बांधव आपण त्यांना विचारू भे नमस्ते नमस्ते आ, भैया सवेरे से आप कितने बजे से और क्या प्रतिशत है यहाँ पे तकरीबन तकरीबन सुबह सात आठ बजे से है और प्रसिद्धा जितना यहाँ का जो पुलिंग बूथ है वो अभी तक के तो बहुत ज्यादा है सुबह सुबह धूप नहीं होने की वजह से बहुत ज्यादा वोटिंग बाहर रही है और लोगों को लोगों के अंदर वोटिंग की जागरूकता आई है कि जो लोग पिछले बार जैसा खुद होके लाना पड़ रहा था लेकिन अब खुद से यहाँ पर आ रहे हैं लेकिन यहाँ पे जो प्रशासन की जिम्मेदारी थी वो यहाँ पे ये थी कि जिस तरीके का माहौल और जिस तरीके के इलेक्शन में वोटिंग और यहाँ पे जो सुविधा होनी चाहिए थी जैसा कि जो धूप है बहुत ज्यादा है और धूप ज्यादा होने की वजह से जो सुविधा होनी चाहिए थी टेंट होने चाहिए थे वो नहीं है उसके बाद यहाँ सनस्ट्रोक होने के ज्यादातर चांसेस है धूप में तो यहाँ पे पानी का इंतजाम होना था नहीं ठंडे पानी का लेकिन पानी का इंतजाम होना था तो ठंडे के पानी का इंतजाम है नहीं और यहाँ पे पब्लिक का जो प्रतिशत है जिस तरीके से वोटिंग हो रही है उससे बहुत ज्यादा खुशी हो रही है और ज्यादा आई थिंक सेवेंटी एटी परसेंट वोटिंग हो जाए ऐसी उम्मीद करते हैं यहाँ पब्लिक से नमस्कार मित्रों एक अपने सोबत महिला यहाँ जो प्रतिसाद है कैसे लोग खुद से आ रहे हैं या लाना पड़ रहा है लोग खुद से आ रहे हैं कि तो लोगों का विकास नहीं हो रहा वो चाहते कि भाई अपना विकास होना अपना कुछ तो भी मुस्तकबिल भविष्य सुधरना इसलिए लोगो को बुलाने नहीं जाना पड़ रहा लोग पब्लिक ज्यादा ज्यादा में आ रही भाई कुछ तो भी अपना अच्छा होगा और यहाँ जो गवर्नमेंट इलेक्शन कमीशन ने जो सुविधा बताई पानी की जैसे वेटिंग रूम है कोई चक्कर है तो वो कुछ है क्या सुविधा नहीं कुछ भी नहीं है सुविधा नहीं है तो यहाँ कल के देते क्या बोले मेंबरों को नहीं भी तो मेंबर हकाल के देते कुछ भी नहीं ना बोलते हमारे आएंगे जब देंगे मेंबर कुछ भी नहीं देते में वोट देने की जरूरत है तो ये अपना ये गरीबों का कुछ करना पड़ेगा कि नहीं गरीबों को कुछ होना की नहीं बोली वोट सुबह कई नागरिक है अपन देखो क्या बोलते मैं देखो भाई हमको यहाँ धूप में कितनी तकलीफ हो रही है हम मतदान करने को आए यहाँ पे मंडप चाहिए था लेकिन ये मंडप जहाँ होना था वहाँ नहीं हुआ सिर्फ मंडप पुलिस वालों के लिए रखा गया है हमारे जनता के लिए कुछ नहीं किया गया है हमारी इतनी रिक्वेस्ट है कि ये मंडप थोड़ा सा बढ़ाने लगा है शाम को छह बजे तक वोट चलेंगे हमारे लेडीज हमारे भाई लोग जो हम धूप में खड़ हैं कब तक करेंगे आज शुक्रवार का दिन है नमाज का टाइम है और हमारे को आज बहुत अहम काम करना पड़ता है नमाज पढ़ना पड़ता है इसलिए हमको बहुत तकलीफ हो रही और हमारी शासन से गुजारिश है कि यहाँ पे मंडप बढ़ाने लगा है और पानी वगैरह व्यवस्था पानी है। तो बिल्कुल नहीं है भैया हम बॉटल बात है बीस बीस रूपए के घर से पीने के लिए बोल ला रहे बच्चे लेडीज पानी के लिए देखो उधर कितनी लेडीज खड़े आये है धक्कादायक समोर की मतदार यादी मध्य नामच नहीं है भैया आपका क्या कहना है नहीं बिल्कुल यादी में कम से कम डेढ़ सौ दो सौ लोगो के नाम नहीं है आपने चेक किए क्या हाँ, पूरे पूरे चेक किए दूसरे बूथ पे तो नाम नहीं है पर नहीं है हमारा बूथ पावती मिली थी कुछ भी नहीं पावती कुछ दिए नहीं कुछ भी नहीं अजून एक भाई आहे त्यांचं पण बघू आपण भैया नमस्ते नमस्कार सर आपलं जे म्हणत आहे की नाव नाही आहे मतदार यादीमध्ये तर काय प्रकार आहे ते पता नाही काय आहे माझ्या पत्नीच आलेलं नाहीये माझ्या बहिणीचं आलेलं नाहीये माझ्या घरामध्ये दोन लोकांचं आलेलं नाहीये अशा वार्डामधून बऱ्याच लोकांचं आलेलं नाहीये बरं हरवेळेस आपलं मतदान इथंच होते इथं इथंच होते आपण सगळं चेक केलं का ऑनलाईन वगैरे आणि सकाळपासून आम्ही इंड धावतो सकाळपासून आठ वाजतापासून तर त्यांचं काय म्हणणं आहे अधिकाऱ्यांचं ते, ते म्हणायला लागले की त्यांनी तुमचं नाव कटलेलं आहे याच्यात यादीमध्ये नाही तुम्हालाही होत हो नाव कटलेलं आहे नाव